अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। भाई आज की वीडियो में मैं कवर करूँगा कि लेंसर के अंदर मिसिंग झटके मारना, ये वो स्लो स्पीड के ऊपर जो आ जाता है वो मसला कैसे ठीक होगा, क्योंकि मेरी गाड़ी में ये इशू आ गया है और ये इशू आया है मेरे इंजन रूम को पानी से धोने के बाद। सबसे पहले हमें एयर फ़िल्टर हटाना पड़ेगा। सबसे पहले ये कर लेते हैं। एयर फ़िल्टर हटाने के लिए ये 2 बोल्ट से 10 के पाने से ये खुल जाएगा। ओके गाइज, मैंने एयर फ़िल्टर रिमूव कर दिया है। व्हीकल स्पीड सेंसर हमारा ये लगा हुआ सही। इसका ग्रिप हार्नेस खोल के इसको कॉन्टेक्ट क्लीनर मारते हैं सबसे पहले। अच्छा देखिए, व्हीकल स्पीड सेंसर मैंने रिमूव किया है, यहाँ पे लगा हुआ है। इसको कार्बन क्लीनर है मेरे पास। अच्छा गाइज, ये हम लेंगे सही है। और ये पिन आउट्स हैं इसके, इस तरीके से मारना है। तरीका बस देख लें, बाकी तो आप खुद समझदार हैं। नेक्स्ट है हमारे पास कैम शाफ्ट पोजीशन सेंसर। इसको निकालने के लिए आपको ये प्रेस करना पड़ेगा और ये इस तरीके से ये इजीली निकल चुका है। नेक्स्ट हमारे पास है कॉइल, और कॉइल का ये इलेक्ट्रिकल ग्रिप। इसी तरीके से इसको भी मारेंगे, क्योंकि हमें नहीं पता पानी एक्चुअली गया किधर है, तो हम एहतियातन सब चीज़ों को थोड़ा थोड़ा मार रहे हैं। ठीक है, अब कॉइल्स खोल लेते हैं। इसके बाद कॉइल खोलने के लिए एक इलेक्ट्रिकल ग्रिप तो मैंने उतार दिया है, ये दूसरा भी उतर गया। ठीक है, और उसके बाद ये 10 की टी मैं यूज़ कर रहा हूँ। देखें 10 की टी है ये। 2 इसके ऊपर 10 के बोल्ट्स हैं। अच्छा जी, मैंने ये देखें ये कॉइल्स निकाल ली हैं। ठीक है, अब देखें मुझे इसमें, देखें आपको मैंने जैसे कहा था कहीं पानी हल्का फुल्का कहीं गया होगा, तो अगर आपको थोड़ा बहुत दिख रहा हो, आइडिया हो रहा होगा, शायद पानी थोड़ा सा इसके अंदर कहीं गया था। सही है, तो इसकी भी इसी तरीके से सफाई करेंगे। कहीं भी नमी हो सकती है, हमें नहीं पता अभी किधर है, तो कहीं भी हो सकती है, थोड़ी बहुत भी होगी। मिसिंग और करंट का इशू आ सकता है। ठीक है, इनको साफ़ करते हैं कार्बन क्लीनर से। अच्छा जी, मीनवाइल कॉइल्स ड्राई हो रही हैं, हम प्लग्स भी निकाल लेते हैं, उनको भी साफ़ कर लेंगे। अच्छा गाइज, मैंने अभी अभी प्लग निकाले हैं चारों के चारों। तो पहला सिलेंडर का प्लग ये है। बर्निंग तो ओके है, लेकिन ये मैं देखता हूँ ये क्या हाल हो गया इसका। ये जंग और पता नहीं क्या क्या आ गया। आई थिंक दिस वाज द इशू, दिस कुड बी द इशू, कि यहाँ पे धोने के बाद मॉइस्चर जाके बैठ गया और ये जंग पकड़ के इसने मिसिंग स्टार्ट कर दी गाड़ी ने। क्योंकि मैंने धोने के बाद गाड़ी को खड़ी कर दिया था और गाड़ी 9-10 दिन खड़ी रही, तो आई थिंक ये जंग लगने की वजह से करंट प्रॉपरली नहीं जा रहा था। दिस इज़ द सेकेंड प्लग। अब कंबस्शन इज़ ओके, और इस पे जंग नहीं है। ओके, दिस इज़ द थर्ड सिलेंडर प्लग, और इस पे भी कंबस्शन ओके है। और ये देखें कितना ज़्यादा जंग है, तो इसी वजह से गाइज आई थिंक सो दिस वाज द इशू। तो कोई मसला नहीं है, अभी इसको साफ़ करेंगे। दिस इज़ द फोर्थ सिलेंडर प्लग, कंबस्शन इज़ ओके, थोड़ा सा ऑयल वगैरह आया हुआ है। और इधर भी आप देखते हैं कि जंग है, तो इसको अभी मारेंगे भाई, रेगमाल मारेंगे, और वायर ब्रश या रेगमाल जो भी है वो मारते हैं। अच्छा गाइस, तो प्लग व्लग की सफाई देखें मैंने कर दी है, वो आपके सामने ही है। प्लग पहले कैसा था और अब कैसा हो गया, दिख रहा होगा, कंचा कर दिया बिल्कुल। ये प्लैटिनम प्लग्स हैं, तो इनके जो टिप्स होते हैं इनको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। इनको जंग वंग, इनको जो है ना रेगमाल वगैरह कुछ नहीं मारना आपने, ऐसे ही बस मैंने टूथ ब्रश की मदद से और पेट्रोल की मदद से इनको धोया। सही है, और इधर मैंने वायर ब्रश और रेगमाल वगैरह मारा, क्योंकि जंग मेजर यहीं पर ही था, इन पॉइंट्स। ठीक है, हमारी कॉइल वगैरह सब साफ़ हो गई है। तो अब प्लग रीइंस्टॉल करेंगे। जो जो हार्नेस निकाली हुई थी, व्हीकल स्पीड सेंसर, ये वो सब ये रीइंस्टॉल करेंगे, और उसके बाद इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट करके चेक करते हैं। अच्छा जी, मैंने फाइनली सब कुछ रीइंस्टॉल बैक कर दिया, जैसे निकाला था सब चीज़ें, एवरीथिंग। तो अब गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं ज़रा क्या है सीन। इंजन लाइट आ रही है हमारे पास किसी चीज़ की। ओके गाइस, तो मैंने स्कैनर लगाया है अपना। रेड फॉल्ट कोल्ड पे जाएंगे, कूलेंट टेम्परेचर सेंसर। अच्छा भाई, इसमें क्या मसला हुआ अभी, मैंने इसका एक एडिशनल जो है ना ये भी निकाल दिया था, ऐसी ऐसी तफरी में निकाल दिया था। निकाल तो दिया, अब लगा के कनेक्ट क्यों नहीं हो रहा भाई, इसका तार ही टूट गया। ये देखें, ये तार टूटा हुआ है। तो ये कोई इशू नहीं है, ये मेरी खुद की गलती की वजह से आया है। तो बस मैंने चला के देख लिया, गाड़ी इज़ रनिंग ओके, सही है। तो मैं इसको कनेक्ट कर लूँगा, फिर ओवरव्यू दे। A few moments later. जो तार टूट गया था ये जोड़ दिया अगेन। तो गाड़ी स्टार्ट करते हैं, अब दोबारा चेक करते हैं इंजन लाइट आ रही है कि नहीं आ रही। परफेक्ट हो गया, बिल्कुल परफेक्ट हो गया। इंजन लाइट जा चुकी है, गाड़ी स्मूथ हो गई है, कोई मिसिंग कुछ नहीं। खुद ही इसने नॉर्मली आरपीएम उठाया है। तो ये आई थिंक मसला मेरा हल हो चुका है, मिसिंग वाला जो आ रहा था।
मेनली इसमें जो इशू था वो किसी सेंसर का नहीं था, बल्कि वो कॉइल्स के अंदर जो जंग आ गया था, प्लग में जंग आ गया था, ये उसका इशू था जिसकी वजह से करंट का इशू आ रहा था। ये इंजन स्टार्टेड है। थ्रॉटल रिस्पॉन्स चेक करते हैं। पहले एक्सीलेटर देने पे गाड़ी में मिसिंग थी, गाड़ी पिकअप नहीं ले रही थी, एक्सीलेटर नहीं ले रही थी। ये बिल्कुल ओके हो गया, बिल्कुल बेहतरीन हो गया, बेहतरीन। पीछे एग्जॉस्ट भी एक नज़र मार लेते हैं एग्जॉस्ट के ऊपर। देखिए एग्जॉस्ट जो है ना, गीला हो रहा है, गीला। मिक्सर तो वीआईपी है। उम्मीद है गाइस आप लोगों को ये लेंसर फिक्स की ये वाली वीडियो पसंद आई होगी, और आपका भी कभी मिसिंग का मसला आएगा तो आप रिजॉल्व कर लेंगे इजीली इस वीडियो को देख के। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।